अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमारे पास ये एक डेल का कंप्यूटर है, लैपटॉप है। इसको हम सर्विस करना चाह रहे हैं इसकी, क्योंकि ये काफ़ी दिनों से हमारे पास पड़ा हुआ था लेकिन इस्तेमाल में नहीं था, बिल्कुल डल था। तो अब हम इसको इस्तेमाल में लाना चाह रहे हैं। तो चलें अब इसकी सर्विस जैसे मैं करता हूँ साथ में चेक कर लीजिएगा। आपको सिर्फ दिखाने का मकसद ये है कि घर में कोई भी पुरानी चीज़ पड़ी ज़ाया नहीं होती, हम उसको इस्तेमाल में ला सकते हैं। जी तो नाज़रीन, ये हमारा लैपटॉप है। अब हम इसको तरतीब से खोलते हैं। सबसे पहले आपने बैटरी निकालने की, ऑलरेडी हमारे पास बैटरी नहीं है। इसको फुल गीला नहीं आपने करना, एक बार गीला करके खुश कर लें और फिर नॉर्मल सा हल्का सा हो। नाज़रीन, आपने जब भी कंप्यूटर की सर्विस करनी है उससे पहले आपके पास थर्मल पेस्ट ज़रूरी होनी चाहिए। इसकी वजह यह है कि जब भी इसको खोलें इसकी थर्मल पेस्ट जो है ना वो एक दफ़ा फ्रेश ज़रूर कर दें। ये हमारी हार्ड ड्राइव है, ये यहाँ पे हमारी रैम होती है, ये रैम उतार दी, अभी हार्ड ड्राइव उतार दें।
नाज़रीन ये अब हमने इसको साइड पे कर लेना है। सबसे पहले हमने बोर्ड इसको सारा प्रेस करना है, बाद में इसकी बॉडी प्रिपेयर करेंगे या जो भी करेंगे वो बात के मामला है। ये पेस्ट है नाज़रीन, हमने इसको उतार देना है और नई पेस्ट जो है ना हम इस पे लगाएंगे। ठीक है, यही हमने सर्विस इसकी मेन जो है ना देखनी है। सबसे पहले आपने जनरल सर्विस करनी है ताकि आपको दोबारा जो आपकी गर्द वगैरह वो अंदर ना जाए। अब हमने इसका प्रोसेसर ओपन करना है। ठीक है जी, लेकिन बड़े प्यार से। ये आपका हीट सिंक फैन है और ये हीट सिंक है जो के प्रोसेसर के ऊपर लगा होता है। ये देख रहे हैं आप, नज़दीक करके दिखा रहा हूँ आपको। इसकी गम जो है ना ये इस वक्त ख़त्म हो चुकी है। इसको आपने अच्छे तरीके से वॉश करना है पहले। ठीक है, ये देखिए ये ख़त्म हुई हुई है, जिसकी वजह से आपका सिस्टम बड़ा स्लो चलता है। अगर ये आपकी गम ख़त्म हो जाए तो वैसे एक तो वर्किंग भी इसकी बहुत स्लो हो जाती है, और बाज़ औक़ात से ये वर्किंग इतनी स्लो कर देता है कि इसकी हीट जब ऑब्ज़र्व नहीं होती प्रोसेसर की तो इसका प्रोसेसर भी उड़ने का ख़तरा होता है, बल्कि उड़ भी जाता है। ये सबसे बड़ी गलती है कि आपने अगर सर्विस के लिए खोलना है, सबसे पहले आपके पास गम होनी चाहिए, पेस्ट, इसको थर्मल पेस्ट कहते हैं। ये MBC केमिकल यूज़ कर रहा हूँ मैं, ताकि इसको एक एक चीज़ को धो के फ्रेश करके अलग से रखूँगा मैं, फिर फिट करना है। ये देखिए अंदर से बिल्कुल साफ़ सुथरा हो चुका है। ये बड़े अच्छे तरीके से आपने अंदर से साफ़ करना है। आपने ये इसकी पोर्ट्स जो है ना ये बड़े अच्छे तरीके से साफ़ करनी है। यह आपने यूं बड़े अच्छे तरीके से टेरी सी लगानी है।
अब ये हमारा बोर्ड ओके हो चुका है। अब हम इसको साइड पे रखेंगे। अब हम अपनी बॉडी रिपेयर करेंगे। ये आपने जैक बड़े अच्छे तरीके से साफ़ करने हैं ताकि आपकी अगर नमी वगैरह कुछ भी है तो वो अच्छे तरीके से मसला हल हो जाए। अब आ गई इसकी बारी, तो अब हमने इसको रिपेयर करना है सबसे पहले बॉडी को। हमने ये एलसीडी अलग करने के लिए ये हमें पेज खोलने पड़ेंगे।
ये हमने कॉर्नर रिपेयर किया है जी। नाज़रीन ये देखें हमारी ये रिपेयर हो चुका है इस वक्त। आपने जहाँ जहाँ से पेस्ट उतारी थी आपको वो उस जगह पे, चाहे आपको स्पेसिफिक जगह नहीं पता, लेकिन आपने जहाँ से साफ़ किया पेस्ट वहाँ पे आपकी पेस्ट लगाना ज़रूरी है। ठीक है, हमने यहाँ से उतारी थी, यहाँ पे हम पेस्ट अपनी लगा रहे हैं।
नाज़रीन, इस वक्त हमारा ये सारा काम कंप्लीट हो चुका है। अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको कोई भी मसला मसाइल आ रहा हो कोई भी चीज़ इलेक्ट्रॉनिक्स के हवाले से, तो आप रब्ता कर सकते हैं, या तो हमारे इनबॉक्स में कमेंट कर दें, नहीं तो हमारी दी गई ईमेल पे आप मेल कर सकते हैं। शुक्रिया।